हेलो गाइस, तो आज बात करेंगे बोल्ट की तरफ से आने वाले अस्त्रा वायरलेस ईयरबड्स के बारे में। ये काफ़ी टाइम हो गया रिलीज हुए, तो लोगों को कन्फ्यूजन है कि क्या हम इसे अभी भी कंसीडर कर सकते हैं या नहीं। और मैं इसको कुछ मंथ से यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं आपको ये अच्छे से बता सकता हूँ कि इसकी पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ें क्या है। तो सबसे पहले जब हम इसे अनबॉक्स करते हैं तो इसके अंदर हमें डायरेक्टली हमारा केस देखने के लिए मिलेगा ईयरबड्स का। देन एसेसरी के नाम पे यहाँ पे एक डॉक्यूमेंटेशन है। देन कुछ एक्स्ट्रा हमें ईयर टिप्स यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। और चलते हैं इसकी तरफ। तो इसको मैंने कुछ मंथ से ट्राई किया है और इसके अंदर सबसे अच्छी चीज़ पता है क्या है कि इसके अंदर हमें लाइटनिंग इफेक्ट काफ़ी अच्छे देखने के लिए मिलते हैं। ये देखो, लाइटिंग इफेक्ट काफ़ी अच्छे हैं। मतलब अगर आप जब भी इसको यूज़ करोगे तो ऐसा तो लगता है कि लोग एक बार देखेंगे कि यार कुछ तो अलग है। बाकी इसके अंदर हमें दो टाइप सी के पोर्ट देखने के लिए मिल रहे हैं। ये यूएफओ डिज़ाइन है और हाल ही में ना बोल्ट इसको अलग अलग तरीके के कलर्स में और पार्टनरशिप्स में लॉन्च कर रहा है। तो आपको कुछ कार्स के या डिफरेंट कंपनीज के साथ कोलैबोरेशन देखने के लिए मिलेंगे। उसमें डिज़ाइन हल्का सा चेंज है, लेकिन यूएफओ पैटर्न सबसे मेन पैटर्न है इसका। अब इसके अंदर ये दो टाइप सी पोर्ट है, लेकिन चार्जिंग के टाइम कोई एक ही यूज़ कर सकते हो, वैसे दोनों वर्क करते हैं। अब बात करें इस ईयरबड्स के बारे में, तो इन ईयरबड्स को मैंने काफ़ी हैवी यूज़ भी किया है। और इनके अंदर मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि ये प्रीमियम तो लगते हैं देखने में, बट इनके अंदर एक प्रॉब्लम भी है, क्योंकि जितने ये प्रीमियम लग रहे हैं ना उतनी जल्दी ये गिर भी जाते हैं। इसका डिज़ाइन कुछ ऐसा है कि ये बहुत जल्दी हाथ से गिर जाते हैं और गिरते ही ये भाई खुल जाता है पूरा। बट एक चीज़ बताऊं, बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। चाहे खुलते हो लेकिन प्रॉब्लम आज तक कुछ भी नहीं आई। हर बार ये अच्छे से वर्क किए हैं। बाकी ये यूज़ केस टू यूज़ केस वेरी भी करता है कि आप इसे ज़्यादा ड्रॉप करोगे या नहीं। साथ में इसका जो गेम मोड है वो काफ़ी ज़्यादा कूल लगता है। और इसकी मैं एक चीज़ अलग से बता दूं कि इसकी जो टच रिस्पॉन्स है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मतलब मैंने बहुत सारे TWS ट्राई किए हैं, बट जितने भी मेरे बाकी TWS हैं उनके अंदर मुझे इतना अच्छा टच रिस्पॉन्स नहीं मिलता। कई बार मिस भी हो जाता है, लेकिन इस प्राइस रेंज में इसका टच रिस्पॉन्स मुझे सबसे ज़्यादा बेटर देखने के लिए मिला है। बाकी पेयर करके मैं आपको दिखा देता हूँ कितनी जल्दी ये पेयर हो जाते हैं। यहाँ पे तो देखो काफ़ी जल्दी ये पेयर हो रहे हैं। साउंड की बात करूँ तो लॉन्ग आवर्स में इसको यूज़ कर सकते हो। बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है, 10 मिनट चार्ज करोगे, 100 मिनट का प्ले टाइम है। और वैसे 7 घंटे का बैटरी टाइम ना मुझे ओवरऑल इसके अंदर आराम से देखने के लिए मिल जाता है। वैसे एक्स्ट्रा एक बात बता देता हूँ, इसके साथ ना हमें 4 माइक देखने के लिए मिल रहे हैं। ENCI यानी इन्वायरमेंटल नॉइज कैंसलेशन काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। साउंड टेस्ट की बात करूँ तो ये आवाज़ अब आप इस माइक से सुन रहे हो, ऐसे है इसकी माइक की क्वालिटी। सुन के बताना कैसी लगी कमेंट्स में। बाकी इसके अंदर लॉन्ग आवर्स में ना तो हेडेक होता ना इसके अंदर ओवर बेस है। जैसे मेरे पास नॉइज के भी हैं तो उनके अंदर कुछ ओवर बेस की दिक्कत है कि बेस कुछ ज़्यादा ही देखने के लिए मिलता है, तो ना वो है। और काफ़ी स्मूथ आवाज़ हमें देखने के लिए मिलती है, वोकल्स काफ़ी ज़्यादा क्लियर हैं। बाकी इसको स्पोर्ट्स के लिए मत लेना क्योंकि गेमिंग मोड इसका अच्छा है, बट अगर आप इसको पहन के रनिंग वगैरह करोगे तो ये गिर सकते हैं। ये प्रॉब्लम है इसके अंदर। 1 ईयर की वारंटी है कि अगर इसको ज़्यादा देर यूज़ करें तो ज़्यादा देर यूज़ करने के बाद इसके अंदर हमें सिर्फ 10 या 20% बैटरी ड्रॉप देखने के लिए मिलता है। लेकिन अगर आप ये सोचो कि 1 घंटा या 2 घंटा ट्राई किया है, 10 मिनट बैटरी गई है तो 90% बची है तो 9 घंटे और चल जाएगा। ऐसा नहीं है, ये शुरू में बहुत धीरे धीरे बैटरी ड्रेन करता है, लेकिन 20 के आसपास आते ही ये बहुत जल्दी ड्रेन करना शुरू कर देगा। तो ओवरऑल 7 घंटे आराम से मिल जाता है 1 चार्ज में। और अगर केस को इंक्लूड कर लोगे तो 48 आवर्स का आपको बैकअप देखने के लिए मिलता है। बाकी रही बात कि इसको डालने के बाद क्या मैं लोगों में अलग लगूंगा, जी हाँ बिल्कुल, आप अलग से ही चमकोगे क्योंकि इसका डिज़ाइन भी वैसा ही है और इस लाइटिंग इफेक्ट है वो लोगों को अट्रैक्ट करता है। तो थोड़ा सा अलग तो जरूर लगेगा कि यार इसने कुछ अलग सा ही डाल रखा है। और लाइटिंग इफेक्ट बहुत ज़्यादा प्यारा है और गेम मोड पे तो लाइटिंग इफेक्ट नेक्स्ट लेवल चला जाएगा। अब बात आती है कि इसको क्या हम अभी भी परचेज कर सकते हैं।
तो आंसर है हाँ, हम इसको अभी भी परचेज कर सकते हैं। ये काफी अच्छे से चल रहे हैं और मार्केट में अभी जितने भी नए आ रहे हैं उनमें भी ये अच्छे से स्टैंड भी करेगा, अपनी जगह भी बनाएगा, चाहे डिजाइन में लगा लो चाहे यूसेज में लगा लो। बस स्पोर्ट्स के लिए अगर आपको इसको यूज करना है, जॉगिंग वगैरह के लिए, उसमें कंसिडर मत करना। बाकी ये आपके लिए बहुत बेस्ट डील रहने वाली है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूं, वहां से आप लोग इसे चेकआउट कर सकते हो। ये तो बस इस TWS की बात है, लेकिन एक्चुअली में काफ़ी सारे और TWS है जो अभी अंडर 1000 मिल रहे हैं और काफ़ी अच्छी डील लेके आ रहे हैं, वैल्यू फॉर मनी है। मैंने वो सारी चीज़ें ये लेफ्ट वीडियो में बताई है, आप लोग चेकआउट कर लेना। बाकी चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब कर देना और मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में।